जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अनुराग। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यामा R15 वर्जन 3.0 का रिव्यू। तो दोस्तों सबसे पहले तो इस बाइक को देख लेते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इस बाइक में क्या क्या खूबियां हैं और क्या क्या कमियां हैं, कितना इसका माइलेज आया है जो मैंने टेस्ट किया है और कितनी इसकी टॉप स्पीड मैंने अचीव की है। दोस्तों सबसे पहले तो मैं बता दूं, यामा R15 वर्जन 2.0 से अगर मैं इस बाइक को कंपेयर करूं तो उससे ज़्यादा शार्प लुक मुझे इस बाइक का लगा है और उससे ज़्यादा गुड लुकिंग बाइक ये मुझे लगी है। तो दोस्तों जो मेरी पहली जो मुझे चीज़ इस बाइक के लिए बहुत अच्छी लगी है वो है इस बाइक का लुक। जो आगे की तरफ ये LED लाइट्स दी गई हैं ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगी मुझे। पहले वर्जन के कंपैरिजन मुझे बाइक उससे ज़्यादा सुंदर लगी हैं, ये लाइट्स उससे ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं। हालांकि लाइट्स इतनी ज़्यादा अच्छा काम नहीं करती, लेकिन फिर भी ओवरऑल लुक्स के मामले में इस बाइक को हर तरफ से ये बाइक मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी है और लुक्स के मामले में इस बाइक को 10 में से 10 नंबर मेरी तरफ से। तो ये जो पहली जो मुझे इस बाइक के बारे में सबसे अच्छी चीज़ लगी है वो है इसका लुक्स। दूसरी जो इसका फुल्ली डिजिटल मीटर है वो हर एक ज़रूरी जानकारी जो आपको चाहिए वो इस मीटर में मिल जाती है और पढ़ने में बहुत आसान है। तो जो फुल्ली डिजिटल मीटर है इस बाइक का वो मुझे बहुत अच्छा लगा है। दूसरी जो इसकी विशेषता है मुझे फुल्ली डिजिटल मीटर है। तीसरा जो इसका जो इंजन है बहुत ही रिफाइंड है, किसी तरह की वाइब्रेशन किसी तरह का रफनेस कुछ नहीं है, बहुत ही पावरफुल और बहुत ही रिफाइंड इंजन इस बाइक में दिया गया है। चौथी जो विशेषता है दोस्तों अगर मैं उसकी बात करूं तो जो इस बाइक के ब्रेक्स हैं दोनों तरफ डिस्क ब्रेक दिए गए हैं और काफ़ी अच्छे ब्रेक्स हैं दोनों के दोनों। अगर आप दोनों ब्रेक्स एक साथ लगाते हैं तो आपको ब्रेकिंग पावर बहुत ही अच्छी मिलेगी, किसी तरह की प्रॉब्लम ब्रेक्स में नहीं आएगी और ब्रेक्स के मामले में बाइक काफ़ी अच्छी है। नेक्स्ट जो दोस्तों जो इसकी हैंडलिंग है बहुत शार्प है। अगर आप सिटी में राइड इसको बाइक को चलाते हैं तो बहुत ही बढ़िया तरीके से कट्स वगैरह लगते हैं इस बाइक में। और अगर आपको शार्प हैंडलिंग पसंद है बाइक में तो ये बाइक आपके लिए ही बनी है। अगर दोस्तों इसकी कमियों की मैं बात करूं तो पहली जो कमी है मेरे हिसाब से कोई भी ABS का ऑप्शन इस बाइक में नहीं दिया गया है, क्योंकि एक स्पोर्ट बाइक है और तेज चलाने में इसको मजा आता है तो ABS का ऑप्शन मेरे हिसाब से होना चाहिए था। सेकंड जो एक कमी है वो है इसमें पिलियन का कंफर्ट बिल्कुल ही ना के बराबर है और आप पिलियन के साथ आप बहुत परेशान हो जाएंगे और पिलियन तो साथ में परेशान होगा ही होगा। तो कंफर्ट के मामले में बाइक बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। तीसरा दोस्तों जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी इशू उसमें आ रहे हैं। टैंक की जो फाइबर है वो थोड़ी सी निकल जाती है, इस तरह का इशू मैंने काफ़ी लोगों से सुना है। हालांकि मैंने इस बाइक को देखा तो इसमें इस तरह की प्रॉब्लम मुझे नहीं महसूस हुई, लेकिन स्विचेस वगैरह जो इसके हैं वो मुझे इतने अच्छे नहीं लगे। बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक की इतनी बेहतर नहीं लगी मुझे कुछ कुछ जगहों पर। नेक्स्ट दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, अगर इस बाइक का जो हैंडल है वो थोड़ा ऊपर की तरफ होता तो कंफर्ट थोड़ा बढ़ सकता था, लेकिन अभी जो कंडीशन है बाइक की, मतलब जिस तरह का डिज़ाइन दिया गया है बेहतर है, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कंफर्ट के मामले में बाइक आपको निराश जरूर करेगी। तो अगर आपको कंफर्ट चाहिए तो आपके लिए बाइक बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों अगर मैं बात करूं इस बाइक की माइलेज की तो दोस्तों माइलेज के मामले में मैंने इस बाइक को टेस्ट किया अच्छे से। टेस्ट करने के बाद मैंने इस बाइक का जो मिनिमम माइलेज मिला मुझे वो मिला है 41 किलोमीटर पर लीटर का और मैक्सिमम माइलेज जो मुझे इस बाइक से मिला है वो मिला है 48 किलोमीटर पर लीटर का। तो माइलेज के मामले में बाइक बहुत अच्छी है। दोस्तों अगर मैं बात करूँ इसकी टॉप स्पीड की तो मैंने इस बाइक को 138 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड पर चलाया है और उस स्पीड पर भी बाइक बहुत अच्छी चल रही थी। दोस्तों अगर मैं बात करूँ इसकी प्राइस की तो 1,52,000 रुपये की इस बाइक की ऑन रोड कीमत आपको मिल जाएगी। 1,52,000 रुपये में ये बाइक आपको मिल जाएगी। सर्विसेज की बात करूँ तो हर 3,000 किलोमीटर या 3 महीने के बाद इसकी बाइक की सर्विस होगी और लगभग उसकी जो कॉस्ट होगी वो 500-600 के रुपीज़ के लगभग आ जाएगी। तो दोस्तों ये था मेरा ओवरऑल बाइक का रिव्यू। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। चैनल मेरा सब्सक्राइब प्लीज़ कर लें।